देखना इस सीजन 6 घासी पोखरा में कौन चैंपियन बनता है। हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। कैसे उम्मीद करते हैं बढ़िया ही होंगे। देखिए हमारे यहाँ अचलपुर घासी पोखरा के बीच में कबड्डी है, तो कबड्डी आप लोग को दिखा रहे हैं। हम भी आए थे देखने, तो आप लोग को दिखा रहे हैं। आप लोग तो नहीं पहुँच रहे होंगे, तो जिसको दिखा रहे हैं भाई, आप लोग देखिए कबड्डी। आइए हम दिखाते हैं, आगे कैमरा करके मैं दिखाता हूँ आप लोग को। ये देख लो, देखो पब्लिक बहुत है भाई। आओ चलो आगे से दिखाई दे कबड्डी। ठीक है, अभी स्टार्ट हुए जाते। देखो ईमान तो एक से एक बढ़ के दिखाई भाई। देकर कहो आफरीदी हम सिगरेट छोड़ देंगे। आजकल के लोग बच्चा नशे में युक्त, इसको मद्देनजर रखते हुए स्पोर्ट को बढ़ावा देने का कार्य घासी पोखरा के सरजमीन पर घासीपुरा कबड्डी कप सीजन 6 मुनाकिद किया गया है। जो लड़के गलत राह पे जा रहे हैं उनको स्पोर्ट में उनको बढ़ावा देना है और एक शानदार गेम आगाज हर साल, अगले साल इंशाअल्लाह एक शानदार कबड्डी टूर्नामेंट डे और नाइट कराई जाएगी। कमेटी का ये डिसीजन है और जीतने वाली टीम को 11,000 प्लस रेंजर साइकिल और सारे इनाम होंगे अगले साल। इससे अच्छा मैच कराया जाएगा और सहयोग करने वाले सभी क्षेत्रवासी यहाँ पर मौजूद हैं। वो उम्मीद है कि अगले साल जो मैच होगा उसमें अपना अहम योगदान देंगे। घासी पोखरा कबड्डी कप सीजन 6 में आने सभी सम्मानित खिलाड़ियों दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। शानदार मुकाबला, 2 पॉइंट अर्जित करती हुई टीम दिल्ली जर्सी नंबर 3। जितना तारीफ करे उतना कम। परवेज भाई शानदार मुकाबला चलता हुआ एक तरीके से 1 पॉइंट हासिल करते हुए पेरी पोखर। शानदार मुकाबला, शानदार मुकाबला। मैच को मैच के तरीके से खेलें। एक अच्छे खिलाड़ी का होता है कि वो ईमानदारी का डिसीजन दे। रेडर अंपायर अपना डिसीजन उस्मान भाई, जब हमारी आवाज उन तक पहुंच रही है तो ग्राउंड में आने का कष्ट करें। उस्मान भाई उस्मान भाई जब हमारी आवाज पहुंच रही है तो ग्राउंड में आने का कष्ट करें। तो घासी पोखरा कबड्डी कप सीजन 6 का सेकंड सेमीफाइनल मुकाबला पेरी पोखरा और दिल्ली के बीच खेला जा रहा है। एक तरफ मनकापुर की टीम फाइनल में प्रवेश कर चुकी है। देखना है दूसरी टीम कौन होती है जो मनकापुर के साथ फाइनल खेलना चाहेगी। दोनों टीमें एक और पॉइंट मिला दिल्ली को, तो 25 और 17। एक और पॉइंट दिल्ली के खाते में, तो दिल्ली आगे होती हुई पूरी तरह से पेरी पोखर पर 17 और 27 10 पॉइंट का लीड ले चुकी है। महबूब भाई जहाँ कहीं भी वो पानी का व्यवस्था करवा दे।
हिंद बेकर्स के तरफ से पानी फ्री है, जाके 2 गत्ता और उठा के ले आइए। फरीद भाई वहां इंतजार कर रहे हैं, उधर से 2 गत्ता पानी लदवा दीजिए। एक और पॉइंट अर्जित किया और 3 नंबर की जर्सी में लंबे तक के प्लेयर दिल्ली के जानिब से राइडिंग कर रहे हैं। और 28 और 20 आगे जो ग्राउंड में खिलाड़ी खड़े हैं वो बैठ जाएं और जो भी मैच घर की तरफ रवाना होगी तो अपना पूरा दमखम लगा दीजिए। 20 और 30 का ये मुकाबला और इस बार एक ही पॉइंट मिलेगा, शायद 4 पॉइंट मिलेगा दिल्ली को। 31, 34 और 20। अब यहां से पेरी पोखर कहीं न कहीं ऑल आउट होने की कगार पे है और पूरी तरह से जाल में फंसाना चाहते थे लेकिन नाकाम रहे। तो इस तरह से ऑल आउट होती हुई पेरी पोखर की टीम लगातार हावी होती हुई के टीम कैप्टन अपनी टीम को तैयार कर लें। देखना है इस सीजन 6 घासी पोखरा में कौन चैंपियन बनता है। और अब AK शुक्ला और इतने आसानी से AK शुक्ला को पता है हमारी टीम बहुत आगे जा चुकी है, लेकिन AK शुक्ला जिस चीज के लिए जाने जाते हैं वो चीज अभी कुछ कर नहीं पाए हैं इस घासी पोखरा के ग्राउंड में। AK शुक्ला एक बड़ा नाम है, दिल्ली टीम के कप्तान। फाइनल के लिए शायद अपनी एनर्जी बचा रहे हैं AK शुक्ला। एक और पॉइंट पेरी पोखर के खाते में काफी देर बाद और दिल्ली लगातार हावी होती हुई पेरी पोखर पे। लास्ट 1 मिनट का खेल और बाकी है। अब यहां से दिल्ली फाइनल की तरफ। अभी भी लेकिन पेरी पोखर के प्लेयर हार नहीं माने, वो 1 मिनट में भी कुछ अनोखा करके दिखाना चाहते हैं, लेकिन देखते हैं क्या होता है। कमेटी के मेंबर परवेज राय ने भी काफी मेहनत की है इस ग्राउंड को सजाने में, लगातार बने रहे हैं और हमारे बीच में इस मैच का आनंद ले रहे हैं पूर्व VDC सदस्य रहमतुल्ला भाई और लगातार कई बार के प्रधान ग्राम प्रधान दतलूपुर फैजल अहमद साहब और सईद भाई और डॉक्टर साबिर साहब। मैं सभी लोगों का इस्तकबाल करता हूं और इन दिनों हर जगह सोशल मीडिया पे अपना जलवा बना के रखे हैं। धोबीडी के निवासी हमारे ननकन चाचा भी हमारे मैच इस टूर्नामेंट में उपस्थित हैं और अब ना यहाँ से फाइनल होने में कुछ समय लगेगा, जब तक
डॉक्टर साहब चाहते हैं कि ननकन चच्चा माइक पे आए और अपना कुछ एकागीत